नमस्कार, मैं मिस अरोड़ा आज फिर नए नुस्खे के साथ आपके सामने। आज मैं आपको बताऊंगी छोटे को या बड़े को या किसी भी बच्चे को खांसी होती है, वह रात को सो नहीं पाता और बड़ी बेचैनी होती है, तो मैं आपको एक घरेलू 2 चीज़ों का छोटा सा नुस्खा बताऊंगी जिससे आपको खांसी में बहुत राहत मिलेगी। अगर आपको मेरे नुस्खे से आराम मिले तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें। आपको सिर्फ ये 2 चीज़ें लेनी हैं, शहद और मोटी इलायची। मोटी इलायची सिर्फ 2 दाने ही लेने हैं और शहद 1 चम्मच। तवा गरम हो गया है, अब इस पर हम रखें 2 इलायची के पीस। इसको अच्छी तरह से भून लेंगे और इसको हिलाते रहेंगे। इलायची हमारी भुन गई है, गैस को हम ऑफ कर देंगे और इलायची को नीचे उतार कर उसके बीज निकाल लेंगे, उसको पीस लेंगे। अब हम इसके दाने निकाल लिए और इसको इस तरह से पीस लेंगे। अब इसको हम कटोरी में डाल लेंगे। अब इसमें 1 चम्मच शहद मिलाएंगे। बच्चे को आधी चम्मच और बड़े को ये पूरी चम्मच रात को सोते टाइम ही खानी और उसके ऊपर से पानी नहीं पीना। और आपको ये मेरा नुस्खा पसंद आया तो उसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।